हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, आदाब। मैं हूँ फज़ैदी और आज मैं आपको शलजम और चिकन बनाकर दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये कुछ मसाले हैं मिक्स: मिर्च, धनिया और नमक, हल्दी। ये सब मैंने आधा आधा चम्मच ले लिए हैं। और ये लहसुन है छिला हुआ बघार के लिए। और ये अदरक और हरी मिर्च कटी हुई। और ये भी छौंक के लिए ज़ीरा और पीली सरसों। और ये चिकन है फ्रेंड्स, आधा किलो। ये मैंने फ्राई करके रख लिया है। और अब मैं शलजम भी मैंने उबाल कर रख लिए हैं। ये कुकर है, इनको मैंने बस सिर्फ नमक डाल के उबाला है। और 5-6 सीटी देनी पड़ती हैं इनको। शलजम को धोकर, शलजम पालक को और काट कर, और इनको मैंने खूब गला लिया है। बाद में इन्हें मिक्स करेंगे। अब हम आगे का काम शुरू करते हैं। गैस चला लेते हैं। और जो ये हमारे, सबसे पहले हम इसमें गैस में जो बचा हुआ तेल था, चिकन फ्राई जिसमें किया था, वो है। और ये अदरक और हरी मिर्च डालते हैं सबसे पहले। इनको हल्का हल्का फ्राई होने देते हैं। उसके बाद में वो पिसे मसाले डालते हैं और साथ में थोड़ा सा पानी, ताकि हमारे मसाले जले नहीं। अब इन्हें थोड़ी देर पकने देते हैं। थोड़ा सा फ्रेंड अदरक लहसुन का पेस्ट। इस रेसिपी में फ्रेंड्स हरी मिर्च और अदरक बहुत ज़रूरी है, इनसे बड़ा अच्छा स्वाद आता है। अब ये हमारे मसाले अब हमने जो चिकन फ्राई करके रखा था वो भी इसमें मिक्स कर दें। चिकन को मसालों में मिक्स कर देते हैं। फ्रेंड्स, इसमें नमक इतना ही डालें जितना कि चिकन के लिए है, क्योंकि शलजम में हमने शलजम का नमक डाला है।
चिकन करीब करीब आधा तो गल चुका है और आधा मसालों के साथ हमारा, इसलिए थोड़ा सा इसमें पानी डाल के इसको थोड़ी देर पकने देते हैं। ये हमारा चिकन पक रहा है, आँच थोड़ी धीमी कर दें। बीच बीच में चलाते रहें और चिकन का सभी पानी सुखा दें। फ्राई करते हुए भी हमने सारा पानी इसका सुखा दिया था और चिकन में घी छोड़ना शुरू कर दिया था। ऐसे ही अभी भी बिल्कुल शलजम और पालक का भी हमने सभी पानी सुखा दिया था। इसमें काफ़ी टाइम लगता है क्योंकि पालक और शलजम दोनों ही पानी काफ़ी छोड़ते हैं, इसलिए इन्हें सुखाने में काफ़ी टाइम लगता है। चिकन हमारा बनकर तैयार हो गया है। थोड़ी देर कढ़ाई अब हम ये शलजम जो हमने बना कर रखे थे वो रखते हैं। अब हम इन दोनों चीज़ों को मिक्स करेंगे। अब ये हमारा चिकन और शलजम को मिक्स करते हैं। ये देखिए ये भी थोड़ी देर मिक्स होकर पकेंगे। अब ये मिक्स होकर पक रहा है फ्रेंड्स। आँच को थोड़ा तेज कर दूं। और फ्रेंड्स इसको हम थोड़ी देर गैस जलाकर दूसरे बर्नर पे रख देते हैं। ये इधर बनते रहेंगे
और इधर हम फ्रेंड्स अपना बघार तैयार करते हैं शलजम के लिए। तो ये कलछे में थोड़ा तेल लिया है मैंने, इसमें थोड़ा लहसुन कटा हुआ, इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है शलजम में, लहसुन का बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अभी हम इसको ब्राउन होने देंगे। हमारे शलजम भी बन रहे हैं और हमारा बघार भी तैयार हो रहा है। ये देखिए, अब थोड़ा जब लहसुन हमारा ब्राउन हो जाएगा, फिर हम इसमें जीरा और सरसों डाल देंगे, क्योंकि वो ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं। और फ्रेंड्स इसके साथ में बेसनी रोटी और मट्ठा अगर हो तो ये बहुत ही अच्छे लगते हैं। वैसे तो ये कैसी भी रोटी और पूरी पराठे के साथ खा सकते हैं। आप भी ज़रूर बनाइएगा एक बार। अब मैं फ्रेंड्स इसमें ये अब लहसुन और सरसों और जीरा मैंने डाल दिया है लहसुन में, और इसको बंद कर देते हैं। अब फ्रेंड्स शलजम भी हमारे करीब करीब तैयार हो चुके हैं, और अब हम इसमें हमारी शलजम की रेसिपी करीब तैयार हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। और अब हम आपको सर्व करके दिखाते हैं। ये सर्विंग बोल में शलजम निकाल लेते हैं। शलजम और चिकन, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसमें। तो फ्रेंड्स ये देखिए, इसको हम थोड़ा देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये मूली की सलाद इसके साथ बहुत अच्छी लगती है। ये बेसनी रोटी है
और ये मट्ठा है, और ये देखिए ये शलजम चिकन की रेसिपी सब्ज़ी है। तो फ्रेंड ज़रूर बताइएगा आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी, और फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। बाय बाय।